साथियों, यह मासूम भैया सुबह जागते हैं और जागते ही ब्रश करने लगते हैं। मगर यह ब्रश करते हैं तो इनका ब्रश टूट जाता है, जिससे यह दुखी हो जाते हैं। मगर तभी इनके दिमाग में आइडिया आता है और यह बांसों की सहायता से ही ब्रश बनाना चालू कर देते हैं। क्योंकि यह भैया शहर क्या से मस्त बहुत ब्रश दूर बना रहा जंगल में भाई, रहते देखो हैं, प्लीज तो इसलिए ये बाजार से थोड़ा ब्रश बहुत नहीं ला कुछ करो सकते ना यार और इसके लिए। इसीलिए इनको इतना ज्यादा मेहनत करना पड़ता है। तो दोस्तों, अब ब्रश बनने ही वाला है, लेकिन उसे देखने से पहले अगर आप लोग रोज सुबह ब्रश करते हो तो वीडियो लाइक करके सब्सक्राइब कर दो। अगर प्लीज आपने ऐसा सब्सक्राइब नहीं कर किया दो। तो मैं समझूंगा आप रोज ब्रश नहीं करते हो। तो दोस्तों, ये देख लो भैया ने क्या ही शानदार ब्रश बना दिया।